आज इस वीडियो में बताने वाले हैं कि होम थिएटर इसमें साउंड कर रहा है दूसरी टाइप का, यानी कि साउंड क्लियर नहीं आ रहा। तो चलिए आपको हम पहले सबसे पहले चालू करके इसको दिखा दें। देखिए बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है, गूं का आवाज़। वॉल्यूम बढ़ाने पर और ज़्यादा बढ़ गया। तो इस फॉल्ट को कैसे ओके करेंगे, तो चलिए सबसे पहले इसको हम खोलते हैं। इसको हम बैक से खोलते हैं। बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है, गूं का आवाज़ कर रहा है, सुनाई दे रहा होगा। साउंड नहीं आना चाहिए, बहुत ज़्यादा ही साउंड आ रहा है, तो इसको सही करते हैं। देखिए दोस्तों, हम होम थिएटर को खोल लिए हैं। इसका फोल्ड आपको हम बता दें। ये देखिए, ये कैपेसिटर देख रहे हैं, एक तो खुला हुआ है। देखिए ये वाला जो कैपेसिटर है, उसी तरह से दिखा दें। ये वाला कैपेसिटर खुल गया हुआ है। देखिए बहुत अच्छा कैपेसिटर है। तो इसमें कैपेसिटर का नंबर आपको हम दिखा दें, कितना नंबर का कैपेसिटर है। कैपेसिटर चेंज करेंगे तो इसमें 25 वोल्ट का है, 222 UF है, और आपको बता दें 22 UF है। ठीक है, तो चलिए इसको हम रिप्लेस करते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसको हम निकाले हैं कहाँ से। एक 4440 का बोर्ड था, उसी में से हम निकाल रहे हैं इसको। फिलहाल अभी नया अवेलेबल है। 25 वोल्ट 22 UF, तो इसको हम रिप्लेस करेंगे, चेंज करेंगे। तो चलिए करके दिखाते हैं। साउंड वोल्ट देखिए, सोल्डिंग गर्म हो चुका है। इस सोल्डिंग पंप की सहायता से हम इसको उखाड़ लेंगे, ताकि इससे अच्छा साफ हो जाता है सोल्डिंग पंप से। साफ हो गया, ये मोड़ा हुआ है। तो ये हो गया। अब इसको हम निकाल लेंगे कंडेंसर को, कैपेसिटर को। तो देखिए अच्छी तरह से निकल गया। ये देखिए फूल चुका था। देखिए कैपेसिटर ख़राब हो चुका था। तो चलिए इसमें दूसरा डालते हैं। तो इसमें से निकाल लेते हैं। एक चीज़ और, जो पट्टी वाला रहेगा, देख लीजिए वाइट साइड मारा हुआ है, वो माइनस का है, और एक पॉजिटिव है, प्लस का। तो चलिए पट्टी वालों को पट्टी साइड में लगा देते हैं, माइनस लाइन की तरफ। पॉजिटिव है, पॉजिटिव की तरफ लगा देते हैं। तो लगा दिया। यहाँ पर सोल्डिंग मार देंगे, थोड़ा सा पेस्ट लगा देंगे, ताकि सोल्डिंग का बहुत अच्छा से पकड़ेगा रंगा को। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरा होम थिएटर हो चुका है एकदम, बहुत अच्छा क्वालिटी आ गया हुआ है, कोई साउंड नहीं है। देख लीजिए, आवाज़ सुन लीजिए। एकदम साइलेंट हो गया है मेरा होम थिएटर। तो आप भी इसी प्रकार बना सकते हो होम थिएटर, कोई साउंड नहीं आएगा, एकदम साइलेंट है। थोड़ा सा भी गूं का आवाज़ नहीं आ रहा है। देखिए जो म्यूजिक बजा रहा है वही बज रहा है। तो इसी प्रकार आप भी होम थिएटर अच्छे से बना सकते हैं।